मोबाइल डेड हो गया है, कहीं ठीक नहीं हो रहा है, तो एक बार हमारे पास भी ट्राई करा लो। आपको हमारे पास सारी चीज़ों की सर्विसेज मिलेगी। जैसे आपका आईसी ख़राब है या सर्विस सेंटर ने बोल दिया मदरबोर्ड ही ख़राब हो गया है, तो हम आपका मदरबोर्ड उस लेवल तक रिपेयर कर सकते हैं जिस लेवल तक मदरबोर्ड का एंड होता है। अगर ऐसा इशू भी पड़ा कि मदरबोर्ड रिपेयर नहीं हो रहा है, तो हम मदरबोर्ड स्वैप भी कर देते हैं, मदरबोर्ड चेंज भी कर देते हैं। तो एक बार आप हमारे डिस्प्ले दिए नंबर पर कॉल करो